अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। प्यारे बच्चों, आज का जो हमारा टॉपिक है ये है पैरा इन्फ्लुएंजा वायरस। पैरा इन्फ्लुएंजा वायरस की बहुत इम्पोर्टेंट प्रॉपर्टी ये है, इससे जो डिजीज़ होती है उसको क्रूप कहते हैं, और उसकी जो मेन करेक्टरिस्टिक फीचर है वो बार्किंग कफ है। मतलब ये जो हैवी किस्म की जो कफ होती है, नाम से ज़ाहिर है बार्किंग कफ, या इसको कुत्ता खांसी भी कहते हैं। बार्किंग कफ जो है ना, ये पैरा इन्फ्लुएंजा वायरस से होती है। और अब हम ये भी पैरामैक्सो वैरायटी से ताल्लुक़ रखता है, ड्रॉपलेट्स के ज़रिए फैलता है। इसकी चार मेन टाइप्स हैं। तो चले हम देखते हैं इसकी और क्या क्या खसूसियात हैं। ये हम आरएनए वायरसेस पढ़ रहे हैं। इसमें जो हमारा टारगेट है, जो टॉपिक आजकल हमारा चल रहा है, ये है पैरामैक्सो वैरायटी। अब पैरामैक्सो वैरायटी से ये वायरस ताल्लुक़ रखता है, ठीक है। और पैरामैक्सो वायरसेस की जो मेन प्रॉपर्टीज़ हैं, इसमें जो मेन वायरसेस हैं, मीज़ल, मम्प्स, पैरा इन्फ्लुएंजा, रेस्पिरेटरी सिंसिशियल वायरस। तो आज जो हम चीज़ डिस्कस कर रहे हैं वो पैरा इन्फ्लुएंजा वायरस है। अब इनकी और जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो पैरा इन्फ्लुएंजा के भी हैं। ये इसका नॉन सेगमेंटेड सिंगल आरएनए स्ट्रैंडेड आरएनए होता है, जो नेगेटिव पोलैरिटी का होता है। और इसके अंदर आरएनए पॉलीमरेज भी मौजूद है वायरस के अंदर। कैप्सिड इसका हेलिकल होता है, और इन्वेलप जो इसका लिपोप्रोटीन का बना होता है। इसका साइज तकरीबन 150 नैनोमीटर तक होता है। और इसके जो स्पाइक्स हैं, हीमोग्लूटिनिन और न्यूरोमिनिडेज, ये जो प्रोटीन्स हैं वो एक ही स्पाइक के ऊपर होती हैं। और सेल्फ ह्यूमन प्रॉपर्टी जो है ना, ये सारे वायरसेस के अंदर पाई जाती है। अगर हम इसकी स्पेसिफिक चीज़ की तरफ देखें तो ये क्रूप काज करता है। इसमें होता क्या है, अक्यूट लेरेंजियो ट्रेकियो ब्रोंकाइटिस। ये तीन डिफरेंट पार्ट्स हैं, तो इसलिए मैंने उनको डिफरेंट हाईलाइट किया हुआ कलर से। लेरेंजियो ट्रेकियो ब्रोंकाइटिस ज़्यादातर ये 5 साल से कम बच्चों में ये डिजीज़ काज करता है। कफ एंड हॉर्सनेस होती है। इसमें इंडिपेंडेंटली लेरेंजाइटिस भी हो सकता है, ब्रोंकाइटिस भी हो सकता है, नमोनिया भी हो सकता है। अगर आप देखें तो ये जो हमारे ट्रेकिया है, विंड पाइप, नॉर्मल हेल्दी लोगों में या बच्चे में इस तरह होगा। लेकिन जो जिसको क्रूप हो जाएगा, उसमें ये मतलब इस तरह वो नैरो हो जाएगा। इसकी वजह से आवाज़ जो है ना बिल्कुल बदल जाती है। अगर आप वायरस की प्रॉपर्टीज़ देखें, सेम बाकी जैसे पैरामिक्सो वायरसेस हैं, नेगेटिव पोलैरिटी का सिंगल आरएनए स्टैंडर्ड आरएनए होता है। इसमें स्पाइक्स जो हैं उसमें हीमोग्लूटिनिन न्यूरोमिनिडेज प्रोटीन होती है और एफ प्रोटीन होती है। हीमोग्लूटिनिन और न्यूरोमिनिडेज सेम स्पाइक पे होते हैं। जो फ्यून प्रोटीन है वो एफ जो है डिफरेंट होती है। ये जो है ना, ह्यूमन और एनिमल्स दोनों इसके होस्ट हैं, लेकिन जो एनिमल वायरसेस हैं वो ह्यूमन को इन्फेक्ट नहीं करते। इसकी चार मेन टाइप्स हैं। जो हीमोग्लूटिनिन या एफ प्रोटीन के अगेंस्ट जो एंटीबॉडीज़ होती हैं वो हमें प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती हैं। ये इसका वायरस का स्ट्रक्चर है। वही चीज़ें जो हम डिस्कस कर चुके हैं, न्यूक्लिक एसिड है, आरएनए है, प्रोटीन है, इसकी लिपिड लिपिड मेम्ब्रेन है, और इसकी वही एच एंड एन प्रोटीन है और एफ प्रोटीन है। इसका जो लाइफ साइकिल है वैसे ही है जैसे हमारे मीजल वायरस का है। तो इसके अंदर क्या होगा, जैसे ही ये वायरस बॉडी में एंटर होगा, अपने रिसेप्टर पे अटैच होगा, उसकी अनकोटिंग होगी। जो नेगेटिव जीनोम आरएनए है वो एक तो उसकी रेप्लिकेशन होगी एंटी जीनोम पॉजिटिव सेंस में, उससे फिर नेगेटिव सेंस बनेंगे स्ट्रैंड्स। और दूसरा जो है, नेगेटिव से पॉजिटिव आरएनए बनेगा, मैसेंजर आरएनए, उससे प्रोटीन्स बनेगी। वो प्रोटीन्स और उधर से जो जीनोम रेप्लिकेट हुआ है वो मिलके असेंबल हो जाएंगे और सेल से बाहर बडिंग के थ्रू निकल जाएंगे। या तो ये एक सेल से दूसरे सेल में चले जाते हैं, या उस सेल से निकल के फिर दोबारा किसी और सेल को इन्फेक्ट करेंगे। तो ये इसका लाइफ साइकिल है। इसकी जो मेन डिजीज डायग्नोसिस है, ये ड्रॉपलेट्स के जरिए फैलता है, वर्ल्ड वाइड पाया जाता है। विंटर्स में इसकी ज़्यादा मतलब केसेस आते हैं। अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक और लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन काज करता है। इसके जो ज़्यादातर जो इन्फेक्शन हैं वो सब क्लिनिकल होते हैं। पैरा इन्फ्लुएंजा की जो चार टाइप्स हैं उनमें से जो 1 और 2 है वो मेजर काज है क्रूप की। और जो P3 है, PI3, पैरा इन्फ्लुएंजा वायरस 3, वो कुछ बच्चों में मतलब यूएस के कुछ बच्चों से आइसोलेट किया गया है। ये जो पैरा इन्फ्लुएंजा 4 है ये बहुत कम ही डिजीज काज करता है। इसको हम डायग्नोज कैसे करेंगे? सबसे जो इसकी इंपॉर्टेंट डायग्नोसिस है वो ये है कि
पेशेंट जो है वैसे उसकी क्लिनिकली उसका पता चल जाता है कि इसको मतलब क्रूप हुआ है। और दूसरा, अगर इसका हम जो रेस्पिरेटरी सिक्रीशंस हैं उनका हम कल्चर करा सकते हैं। इसके लिए हम एंटीबॉडी टेस्ट करा सकते हैं और इसका हम पीसीआर भी करवा सकते हैं। उससे हमें पता चल सकता है कि इसको ये बीमारी है। तो इस वायरस की जो मेन प्रॉपर्टीज़ हैं वो आप याद रखें। एक है डिजीज़ क्रूप काज करता है, दूसरा पैरामेक्सोवायराइटी से ताल्लुक़ रखता है। तो पैरामेक्सोवायरसेस के हम काफ़ी सारे लेक्चर कवर कर चुके हैं, तो उसकी एक जनरल प्रॉपर्टीज़ आप याद कर लें तो सब वायरसेस में आप वो लिख सकते हैं। और बाकी इसमें अगर कोई बात आपको नहीं समझ आती तो आप पूछ सकते हैं। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।